मध्य प्रदेश में अक्टूबर 2025 में एक जहरीले कफ सिरप को लेकर बच्चों की मौत का सिलसिला शुरू हुआ, जिसमें अब तक 20 से अधिक मासूम बच्चों ने अपनी जान गंवा दी है। ये कफ सिरप कोल्ड्रिफ था, जिसे तमिलनाडु के कांचीपुरम में श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा बनाया गया था। कफ सिरप में डायएथिलीन ग्लाइकॉल (DEG) नामक एक जहरीला औद्योगिक केमिकल पाया गया, जिसकी मात्रा 48.6% थी, जबकि यह मात्रा 0.1% से अधिक नहीं होनी चाहिए थी। मृतक बच्चों को सर्दी जुकाम थी, जिसके इलाज के लिए डॉक्टरों ने कोल्ड्रिफ कफ सिरप प्रिस्क्राइब किया था। कुछ दिन बाद बच्चों की हालत पतली होती गई, किडनी में संक्रमण जैसे लक्षण दिखने लगे और अंततः उनकी मृत्यु हो गई। बच्चों की मौत नागपुर और मध्य प्रदेश के अलग-अलग अस्पतालों में हुई, जहां गंभीर हालत में भर्ती किए गए थे। मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला ने नागपुर जाकर बच्चों और परिजनों से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि सरकार दोषियों को बख्शेगी नहीं और इलाज में कोई कमी नहीं रहेगी। इलाज के खर्च की चिंता न करे, इसका भी आश्वासन दिया गया। सरकार ने मामले की गंभीरता को देखते हुए कंपनी के सभी प्रोडक्ट्स पर बैन लगा दिया और कोल्ड्रिफ कफ सिरप बेचने पर पाबंदी लगा दी। इस मामले में सख्त कार्रवाई करते हुए कफ सिरप लिखने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया गया। जांच में सामने आया कि यह जहरीला सिरप फैक्ट्री से स्टॉकिस्ट, रिटेलर और फिर बच्चों तक पहुंचा, जिससे दवा की सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरह विफल रही। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने इस घटना को बेहद भयानक बताते हुए कंपनी के खिलाफ कठोर कार्रवाई का आश्वासन दिया। सुप्रीम कोर्ट तक इस मामले की शिकायत पहुंच गई है, जहां CBI जांच की भी मांग की गई है। राज्यों में कफ सिरप की जांच और प्रतिबंध तेज किए गए हैं। यह कांड दवा उद्योग की बड़ी लापरवाही को उजागर करता है और बच्चों की सुरक्षा की दृष्टि से बड़ा सचेत कर देने वाला मामला साबित हुआ है। इस घटना ने स्वास्थ्य प्रणाली में सुधार और सख्त निगरानी की आवश्यकता पर जोर दिया है। इस पूरी घटना के प्रमुख बिंदु: जहरीला कफ सिरप कोल्ड्रिफ बच्चों को दिया गया। सिरप में 48.6% डायएथिलीन ग्लाइकॉल पाया गया, जो जहरीला है। अब तक 20 से ज्यादा बच्चों की मौत। श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी इस सिरप की निर्माता। मध्य प्रदेश सरकार ने कफ सिरप पर तत्काल प्रतिबंध लगाया। दोषी डॉक्टर और कंपनी के खिलाफ पुलिस और कोर्ट में कार्रवाई। इलाज के लिए बच्चों को नागपुर, एम्स जैसे अस्पतालों में भर्ती कराया गया। सुप्रीम कोर्ट और CBI जांच चल रही है।